क्या तुमने सोचा जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमें भी उबासी क्यों आ जाती है? ये रिश्ता क्या कहलाता है? तो देखो, पहले तो साइंटिस्टों ने बोला कि ये बड़ी सिंपल सी चीज है, हम इंसान बंदरों से बने हैं। अब बंदरों के दिमाग में क्या होता है, एक स्पेशल टाइप की मिरर न्यूरॉन्स होते हैं जो उनसे नकल करवाते हैं। तुमने भी देखा होगा ना कि बंदर नकल करता है। तो अब यही चीज इवोल्यूशन के साथ हमारे अंदर भी आ गई। हमारे दिमाग में भी मिरर न्यूरॉन्स है और ये चीज सिर्फ उबासी में ही काम नहीं करती। जब हम किसी को हंसता हुआ देखते हैं तो हम भी हंसने लगते हैं, इमोशनल देखते हैं तो हम भी इमोशनल हो जाते हैं। जाने अनजाने हम एक दूसरे को कॉपी करते ही रहते हैं, पर फिर भी दूसरे को देख के हमें क्यों उबासी आ जाती है, इसका कोई पक्का कारण आज तक नहीं मिला। पर एक बात है, इंसान एक नंबर का नकलची है।